Assalamu alaikum, my YouTube family. Welcome back to our new vlog. जैसा कि आप देख रहे हैं कि पहले हम अपने फार्म हाउस पे पूरी एक ही वीडियो बनाते थे, तो कुछ लोगों के कमेंट्स आ रहे थे कि जी वो एक ही हम बार बार देख रहे हैं, तो वो कुछ उसमें मज़ा उस तरह नहीं आ रहा। तो आप हर आपके पास जो परिंदा जानवर मौजूद है उसकी अलग-अलग से भी वीडियोस बनाएं। तो जैसा कि आपने देखा, हमने आगाज़ किया जब हमारे कबूतर चोरी हुए और वापस आए, तो हमने अपने कबूतरों पे एक वीडियो बनाई, मुर्गियों पे बनाई, ज़मीनी जो गंदम लगी है और जो सब्ज़ियाँ फल उसके ऊपर एक वीडियो बनाई, और बकरियों के ऊपर हमने एक वीडियो बनाई, और स्पेशली जो एक हमारी मुर्गी अंडों पे बैठी हुई थी, उसके सिर्फ 5 बच्चे निकले थे, जो 2 मर गए बाद में और फिर 3 रह गए, उन पे भी हमने एक वीडियो बना चुके हैं। तो इसी तरह आज हमने सोचा कि बकरियों के बाद आपके लिए कैटल फार्म की एक वीडियो ज़रूर बनाएं, जिसमें हमारी गाय भैंसें आपको दिखाएं अलहदा से, ताकि आप उनको देख सकें और देखकर खुशी का इजहार कर सकें। तो ये हम इस वक्त फार्म हाउस पे मौजूद हमारी गाय भैंसें सारी इकट्ठी इस वक्त बैठी हैं। एक्चुअली मौसम बड़ा ही मज़े का है। कभी थोड़ी सी तपिश महसूस होती है, कभी थोड़ी सर्दी लगती है, तो दोनों तरह का वो मौसम है। मतलब स्प्रिंग सीज़न है, प्लेजेंट है, तो वो इस तरह आधा साया आधी धूप, गर्मी और सर्दी मिक्स करके जो जानवर परिंदे चौपाए सारे ये खुश होते हैं इस मौसम में। तो इस देखें कितने मज़े से सारी गाय भैंसें वो बैठी हुई हैं और कुछ ठंडक का मज़ा ले रही हैं, कुछ धूप का मज़ा ले रही हैं। ये आप देखें, इसके पीछे ही आपको हमारी गंदम भी नज़र आ रही है, जो कि मुसलसल आपको हम बता रहे हैं कि कलर चेंज हो रहा है मौसम की वजह से ही, जो गर्मी बढ़ती जा रही है तो गंदम पकती जा रही है माशाल्लाह। गंदम के बगैर तो हम इंडो पाक हमारे लोगों का गुजारा ही नहीं है। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग ज़ाहिर है गंदम ही खाते हैं, रोटी चावल गंदम ये चीज़ें तो हमारी रूटीन का हिस्सा है, तो उसी रूटीन में हम ये चीज़ें खाते हैं। तो वो गंदम हमारी आलमोस्ट तैयारी के मराहिल में पहुंच चुकी है, बस थोड़ी और गर्मी बढ़ेगी तो ये भी तैयार हो जाएगी। और आप जैसा कि देख रहे हैं कैटल फार्म पे गाय भैंसे, उन्हें कोई परवाह नहीं है कि कोई हमारे पास आता है या नहीं आता। वो अपना मज़े से वो अपना मुंह हिलाए जा रहे हैं, जिसको कहते हैं जगाली करना उर्दू में। तो उर्दू में या शायद पंजाबी में मैं इन वर्ड्स को कुछ अच्छी तरह बयान नहीं कर सकता, और इससे बेहतर बस मुझे भी इतना ही पता है कि जगाली करना ही कहते हैं, तो वो उसको वो कर रहे हैं। तो इस वक्त इस खूबसूरत मौसम में हमने आपको अपनी गाय भैंसों का विज़िट करा दिया है। इंशाल्लाह अगले व्लॉग में मिलेंगे। आपसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें
ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور شیئر بھی ضرور کریں تاکہ اور لوگ دیکھ سکیں، اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہم